दो चीजें, टू थिंग्स which the humanity is losing, and a recent research says, एक नया रिसर्च है मालूम है उसमें ये आया है कि इन द लास्ट 1 ईयर और सो, एक साल या इसके अंदर, देर इज एन इंसेसेंट राइज इन कार्डियो मेटाबॉलिक डिसऑर्डर। कार्डियो मेटाबॉलिक डिसऑर्डर बहुत सारे बढ़ गए हैं। उसका रिपरकशन क्या है? एक है एट्रियल फिब्रिलेशन। हार्ट का बीट ना अनइवन होता जा रहा है, ठीक है, एट्रियल फिब्रिलेशन। देन सेकेंड थिंग इज एड्रिनल फटीग, एड्रिनल ओवर एक्टिविटी भी कहते हैं या एड्रिनल फटीग कहते हैं। बिना कारण थकावट महसूस होता है पॉपुलेशन में। क्या आप लोगों को भी ऐसा लगता है? बहुत लोग ऐसा महसूस कर रहे होंगे कि बिना कारण शरीर के अंदर थकावट होता है। सो भी रहे हैं, नींद मतलब ऐसा कोई काम भी नहीं है हैवी, उसके बावजूद भी बिना रीजन के शरीर में थकावट रहता है। सो इट इज ऑल रिलेटेड टू कार्डियो मेटाबॉलिक हेल्थ। एक और चीज मैं आपको बता दूं कि विद इन बॉडी, शरीर के अंदर ऑर्गन फंक्शन जो है वो वीक होता जा रहा है। शरीर के अंदर ऑर्गन का फंक्शन, इसलिए ऑर्गन डैमेज आप लोग देख रहे होंगे। और कुछ इंसिडेंट्स के साथ में इसको जोड़ के देखेंगे ना, नंबर ऑफ हार्ट अटैक और स्ट्रोक ये बहुत बढ़ता जा रहा है। यंगस्टर्स में भी हार्ट अटैक हो रहा है। ऑर्गन फंक्शन यानी इन टर्म्स ऑफ किडनी फेलियर्स, किडनी का इशू कितने लोगों को आ रहा है आप देखेंगे तो बढ़ रहा है। नॉट ओनली दैट, in females the hormonal function, also in males in the hormonal function and the fertility rate is going down drastically. तो क्या शब्द इस्तेमाल किया? कार्डियो मेटाबॉलिक हेल्थ। कार्डियो मेटाबॉलिक हेल्थ जब भी खराब होगा, तो आपका बॉडी के अंदर फंक्शनिंग कैपेसिटी कम होती जाएगी। इसका रिजल्ट एक और चीज पे आपको देखने को मिलता है, लेबर्ड ब्रीदिंग। सांस, कोई भी काम करेंगे बहुत जल्दी सांस फूलने लग जाता और जोर नहीं लगा सकते शरीर के अंदर से, ठीक है। अब शरीर का फंडामेंटल स्ट्रेंथ ही अगर कमजोर होता जाए तो ऐसी चीजें हैं जिसे हम कहेंगे कि डीजेनरेशन एंड वीक रीजेनरेशन। घुटने घिस रहे हैं मगर वापस नहीं बन पा रहे। जॉइंट्स जो हैं उनमें फंक्शनिंग कैपेसिटी कम हो गई, तो फ्रोजन शोल्डर जैसी चीज, जॉइंट्स जो है वो स्टिफ होते जा रहे हैं। देन स्पाइन में स्ट्रेंथ नहीं है तो स्लिप डिस्क होता जा रहा है। एक स्लिप डिस्क के आप सर्जरी करवा लो, दूसरा हो जाएगा। क्या सर्जरी इसका ट्रीटमेंट है? सर्जरी तो ट्रीटमेंट नहीं होता किसी चीज का। सर्जरी तो इमरजेंसी मैनेजमेंट होता है। मेडिसिन से आप ट्रीट नहीं कर सकते इन सब चीजों को, क्योंकि मेडिसिन आपके फंडामेंटल स्ट्रेंथ को, मेटाबॉलिक स्ट्रेंथ को, कार्डियक स्ट्रेंथ को नहीं बढ़ाता। तो जब आप ये फंडामेंटल स्ट्रेंथ नहीं बढ़ा पा रहे तो ट्रीटमेंट कैसे हो पाएगा? मेडिसिन से आप दर्द का इलाज करोगे, दर्द के अलावा मेडिसिन किसी चीज का इलाज नहीं करता। कौन सा मेडिसिन लेके डायबिटीज ठीक हो गई, ब्लड प्रेशर, हार्ट डिजीज ठीक हो गया, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर ठीक हो गया, थायराइड ठीक हो गया, किसी भी मेडिसिन से तो नहीं हुआ, हो ही नहीं सकता। सो द थिंग इज यू हैव टू गेट बैक द फंडामेंटल स्ट्रेंथ। अच्छा, एक और एग्जांपल लेके बताता हूं क्या सबसे अच्छा ट्रीटमेंट है आपके न्यूरोमस्कुलोस्केलेटल डिसऑर्डर के लिए। जब आप बाहर से मसल को बढ़ाना चाहते हैं या फिर स्ट्रेंथ लाना चाहते हैं तो क्या करते हैं? अगर आप रेजिस्टेंस एक्सरसाइज करें, रेजिस्टेंस एक्सरसाइज यानी थोड़ा सा वेट लेके काम करें, यस, कोई दूसरे तरफ से जोर लगा रहा है उसके अगेंस्ट में जोर लगाएं, रेजिस्टेंस थोड़ा एक्सरसाइज करेंगे ना तो आपके मसल पे, एक्सटर्नल मसल, बाहरी मसल पे और जॉइंट्स पे भी असर पड़ता है। मगर अंदर जो आपका मेटाबॉलिज्म खराब है या अंदर से जॉइंट का इशू है या नर्व का इशू है, वो कैसे ठीक करेंगे? अंदर अगर आप रेजिस्टेंस लगाएंगे या रेजिस्टेंस से रिलेटेड कुछ काम करेंगे। कुंभक में आप क्या करते हैं? वही रेजिस्टेंस क्रिएट करते हैं।
सांस रोक के, एंड यू डू सर्टेन एक्टिविटी। तो जब ये करेंगे अंदर से तो देखेंगे कि आपके ब्लड का फ्लो ठीक हो जाएगा, मेटाबॉलिज्म इंप्रूव हो जाएगा, उसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, हार्ट का स्ट्रेंथ बढ़ जाएगा, जिसको हम फंडामेंटल तौर पे बोलेंगे टॉलरेंस बढ़ जाएगा। टॉलरेंस जैसे ही आपका बढ़ जाता है, पहली चीज, जो नुकसान आपके शरीर का हुआ है या सिम्टम जो आ रहे हैं आपको किसी भी बीमारी की वजह से, वो सिम्टम खत्म हो जाएंगे। जो काम आप नहीं कर पा रहे थे विथ योर बॉडी, विथ योर लिम्स, हाथ पांव से जो चीज नहीं कर पा रहे थे, वो करना शुरू कर देंगे। आपको आसानी हो जाएगी वो करने में। कोई भी स्टिफनेस बॉडी की, जॉइंट में कहीं पर भी कोई स्टिफनेस है, वो लूज हो जाएगा। कुंभक करते ही आपके बॉडी में टेम्परेचर या थर्मो रेगुलेशन बढ़ जाता है। दोबारा से बता रहा हूं, कफ कोल्ड क्यों हो रहा है? मेटाबॉलिक हीट बॉडी में अगर कंट्रोल में नहीं है, बहुत सारे कारण के कारण वजह से मेटाबॉलिक हीट अगर आपके कंट्रोल में नहीं है, तो बहुत जल्दी थर्मो रेगुलेशन ठीक ना होने के कारण सर्दी जुकाम लगता जाएगा। थोड़ा टेम्परेचर, और आजकल तो हम इस्तेमाल करते ही है ना, ड्रास्टिक चेंज इन टेम्परेचर, फ्रिज का कोई चीज पिया या एसी यूज कर रहे हैं, गर्मी ज्यादा हो रही है फिर सडनली कम हो रही है, तो ऐसे में आपका थर्मो रेगुलेटरी फैक्टर और मजबूत होना चाहिए। तो कैसे मजबूत होगा? एक चीज आप देखेंगे, ये हमारे हजारों पार्टिसिपेंट्स में ये ऑब्जर्वेशन है कि जब वो कुंभक करते हैं, आफ्टर अ सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम देयर वायरल इन्फेक्शन, एपिसोड्स ऑफ वायरल इन्फेक्शन गोज डाउन ड्रास्टिकली। ठीक है, तो थर्मो रेगुलेटरी फैक्टर आपके ब्लड फ्लो से बॉडी के अंदर कंडक्ट होता है। दूसरा, हाइपोपिट्यूटरी हाइपोथैलेमस एक्सिस कहते हैं इसको, छोटा हाइंड ब्रेन, छोटा मगज है ना पीछे की तरफ में, वहां पिट्यूटरी ग्लैंड है, और हाइपोथैलेमस। थर्मो रेगुलेशन हमेशा पिट्यूटरी, हाइपोथैलेमस और ब्लड फ्लो की वजह से रेगुलेट करता है। अगर उसको स्ट्रेंथ हम दे देंगे तो आपका थर्मो रेगुलेटरी फैक्टर और थर्मो टॉलरेंस, ये दोनों बढ़ जाएगा। इसके लिए कोई मेडिसिन नहीं हो सकती। बाय करेक्टिंग योर फूड यू कैन डू दैट। इसके लिए आपके बॉडी का ये थर्मो रेगुलेटरी स्ट्रेंथ को आपको बढ़ाना पड़ेगा। कोई भी स्ट्रेंथ बढ़ाने का तरीका विद इन द बॉडी क्या है? कुंभक है। आप 10 किलो का वेट उठाते हैं, 15 किलो कैसे उठाते हैं? 10 किलो उठाते हैं, कुछ हद तक सांस रोकते हैं, 15 किलो और ज्यादा। तो आपकी सांस रोकने की क्षमता जितनी ज्यादा होगी, उतनी ज्यादा आपका थर्मो रेगुलेटरी फैक्टर होगा, और देखेंगे कि उतनी एपिसोड्स ऑफ वायरल इन्फेक्शन या टेम्परेचर से रिलेटेड इश्यू जो है वो कम हो जाएंगे आपकी लाइफ में। ये इकलौता तरीका है। देयर इज नो अदर वे, लेट मी टेल यू क्लियरली, विद इन द बॉडी यू कैन एक्ट थ्रू कुंभक ओनली, देयर इज नो अदर वे। तो ये इकलौता तरीका जिसके कारण थर्मो रेगुलेशन और थर्मो टॉलरेंस, ये दोनों आप बढ़ा सकते हैं।